आज रिपेयरिंग सेंटर में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। अर्ली मॉर्निंग हमारे पास ये एक टेबल फैन आया रिपेयरिंग होने के लिए दोस्तों। बिल्कुल भी स्पीड नहीं थी, एक और दो पे बिल्कुल ही स्लो था ये। तो दोस्तों इसके अंदर क्या था, इसके अंदर ये कैपेसिटर होता है किसी भी पंखे के अंदर या किसी भी टेबल फैन के अंदर, किसी भी कूलर के अंदर। ये दोस्तों हमारा कमज़ोर हो जाता है। ये हमारा कमज़ोर हो जाने की वजह से इसमें जो पावर है वो कम होने की वजह से फ़ैन की स्पीड स्लो हो जाती है, या कई बार हाथ से घुमाने से जैसे पंखा चल जाता है और पंखा बंद करने पर, दोबारा स्टार्ट करने पर नहीं चलता है। तो दोस्तों हमने क्या किया, यहाँ पे ये सेल जो लगा हुआ था, ये दोस्तों हमने यहाँ पे इसको चेंज कर दिया है दोस्तों। यहाँ पे हमने हैवेल्स कंपनी का दोस्तों सेल लगाया, बहुत ही दमदार सेल होता है। यह है हैवेल्स कंपनी का सेल, आप तभी यूज़ कर रहे हैं अगर आपकी बाइंडिंग जो है मोटर की, अगर वो कॉपर की है दोस्तों, तो ही आप ये हैवेल्स कंपनी का हैवी सेल दोस्तों यहाँ पर लगाएं। अन्यथा अगर आपकी मोटर एल्युमिनियम की है तो दोस्तों ये फूक जाएगी, कोई बेनिफिट नहीं है। देखिए दोस्तों, ये इसकी फर्स्ट स्पीड है, ये इसकी फर्स्ट स्पीड है दोस्तों। ये फर्स्ट स्पीड पे ही कितना ज़ोर से घूम रहा है। और ये देखिए दोस्तों, ये इसकी मीडियम स्पीड है दोस्तों। मीडियम स्पीड पे भी ये देखिए और भी ज़्यादा घूम रहा है। और फाइनल जो स्पीड होती है उसके ऊपर तो देखिए दोस्तों ये कितना अच्छे से घूम रहा है। इस प्रकार दोस्तों हमने जो है वो फॉल्ट को फाइंड आउट किया, तो ये कैपेसिटर वीक था दोस्तों इसके अंदर, बाकी कोई कमी इसके अंदर नहीं है दोस्तों। ये अच्छे से वर्किंग कर रहा है। अभी हम क्या करेंगे, यह जॉइंटों के ऊपर दोस्तों CPVC टेप हम लगाएंगे। हम इसको ऑफ कर लेंगे और यहाँ पे जो है हमने CPVC टेप दोस्तों लगानी है। बिना CPVC टेप के दोस्तों कभी भी रिपेयरिंग जो है वो कंप्लीट नहीं हो पाती है। तो इसलिए दोस्तों CPVC टेप का यूज़ अवश्य ही करें। CPVC टेप लगाना कभी भी ना भूलें दोस्तों। थोड़ा समय लग रहा है बैग से CPVC टेप को फाइंड आउट करने में दोस्तों। थोड़ा समय लगते हुए दोस्तों आखिरकार हमने, ये CPVC टेप होती है दोस्तों, इसे लगाना कभी भी ना भूलें। अच्छे से दोस्तों टेप से वायरिंग को